take out your book 5. In that, take out page number 90. Put today's date. Today we are going to learn sounds of animals. Now, different animals make different sounds. Now see, जो भी animals है सबके sound अलग अलग होते हैं, right? Have you heard the sounds? अभी वो sounds को हम लोग क्या बोलते हैं? That we will learn today, right? Now, which animal is this? Tiger. Tiger. What does tiger do? He roars. Tiger क्या करता है? Roars. Then dog barks. Dog जो भाव भाव करता है ना उसको क्या बोलते हैं? Barks. Then pig grunts. Then horse neighs. Right? Horse का जो sound आता है, आपने सुना है horse का sound? तो that sound is called neighs. We'll be sharing a short video. हम लोग एक वीडियो शेयर करेंगे जिसमें आपको सभी एनिमल्स के साउंड सुनाई देंगे. ठीक है? Now bear growls. Then this is the picture of rooster. रोज सुबह सुनते हो ना, आवाज़ आती है आपके घर के पास? सबके घर के पास नहीं आती होगी, पर जो फार्म के पास या कुछ वहाँ रहते हैं वहाँ पे ये रूस्टर की आवाज़ आती है, राइट? तो रूस्टर क्रोज. स्नेक हिसेस. ऐसे करके साउंड करता है स्नेक, है ना? तो उसको क्या बोलते हैं? हिसेस. देन ये साउंड तो आपने सबने सुना है. काऊ मूव्स. गोट ब्लीट्स. डक quacks. Monkey chatters. Elephant trumpets. Cat mews. Sparrow chirps. ऑलमोस्ट ये सभी एनिमल्स के साउंड आपने सुने हैं, राइट? Lion roars. Now turn the page. Come to page number 92. Now here we have to read the words and match the name of each animal to the sound it makes. ठीक है? तो हमें मैच करना है. एनिमल्स के नाम लिखे हैं और उनके साउंड्स वहाँ पे मैच करना है. ठीक है? तो फर्स्ट इज लायन. आप अपने मम्मी पापा की हेल्प लेना है. दे विल हेल्प यू रीड द नेम्स ऑफ एनिमल एंड द साउंड्स. ओके? लायन रोर्स, तो वी विल मैच इट. एलिफेंट ट्रम्पेट्स, तो ट्रम्पेट कहाँ है? ये रहा, तो वी विल मैच इट. बेयर ग्राउल्स, विल मैच इट. पिग ग्रंट्स, तो विल मैच. रूस्टर क्रोज, तो वी विल मैच इट. डक क्वैक्स, तो क्वैक्स चुन के मैच करना है. मंकी चैटर्स, तो वी विल मैच टू चैटर्स. बर्ड chirps, so we'll match it. Now come to next page, page number 93. Write the names of the animals and their sounds. यहाँ पे कुछ animals के नाम दिए हैं with the sounds, so we'll have to copy it down. Okay? Cat, C-A-T, cat. Mews, M-E-O-W-S. आपको इस तरह से रीड करना है. ठीक है? रीड करते करते लिखना भी है. गोट, G-O-A-T, गोट. गोट का साउंड क्या है? ब्लीट्स, B-L-E-A-T-S, ब्लीट्स. हॉर्स नेस, H-O-R-S-E, horse. N-E-I-G-H-S. ठीक है? Then dog barks, D-O-G, dog. B-A-R-K-S, barks. ठीक है? So now in this way you will complete this.